सकते हो आज मैं आप सभी के लिए यहाँ पे 200 वाट मोनो एम्पलीफायर लेकर आया हूँ, जो कि बना हुआ है तोशिबा 280 5200 एंड 1943 ट्रांजिस्टर। यहाँ ट्रांजिस्टर देखते हो 100% ओरिजिनल ट्रांजिस्टर मिलेगा आपको। इसके अलावा आप यहाँ पे देखिए, इस एम्पलीफायर की मैं स्पेसिफिकेशन बता देता हूँ आपको। सबसे पहले यहाँ पे जो मेन ट्रांसफार्मर लग रहा है वो है 24024 5 एम्पियर प्योर कॉपर ट्रांसफार्मर मिलेगा आपको। इसके अलावा यहाँ पे जो सप्लाई है वो है 15,000 माइक्रोफेरेड 50 वोल्ट, जो कि सेम्बा के कैपेसिटर मिलती है। इसके अंदर आपको यहाँ पे एक 12012 ट्रांसफार्मर मिलेगा, ये भी कॉपर का ट्रांसफार्मर है। इसके अंदर आपको इको बेस्टेबल बोर्ड मिलता है, जो कि एमबी कलेक्शन से है। यहाँ पे आपको एक वायरलेस माइक की किट मिल जाएगी। फ्रंट से मैं आपको दिखाता हूँ, इसके अंदर आपको ब्लूटूथ मिलता है। ये आपकी बेस की नोब है, ये ट्रेवल है, ये इको है। यहाँ पे आपको माइक का वॉल्यूम मिलता है। इसके अलावा यहाँ पे मेन वॉल्यूम है। बैक साइड में आपको 6 पिन आरसीए मिलता है। 3 इंच का कूलिंग फैन मिलता है। यहाँ पे आपको स्पीकर सॉकेट मिलते हैं कनेक्शन के लिए। ये फ्यूज है इसका। तो एम्पलीफायर आप देख सकते हो फुल ऑन कंडीशन में है, मगर यहाँ पे देखिए बिल्कुल भी हमिंग नहीं आ रही है। मैं आपको स्पीकर में दिखाता हूँ। और यहाँ पे स्पीकर भी देखिए कनेक्ट है दोनों साइड। ये मेरे 10-10 इंच के टॉप है, जिसके अंदर मैं आपको टेस्टिंग करके दिखाऊंगा। अगर ये आपको एम्पलीफायर परचेज करना हो तो मैंने डिस्क्रिप्शन में अपना नंबर दे रखा है, आप मेरे से कॉन्टैक्ट कर सकते हैं। ये एम्पलीफायर पुराना है, मगर आपको नया एम्पलीफायर बना के दिया जाएगा। ये यूज़ करा हुआ एम्पलीफायर है। ये कस्टमर ने मेरे पास वापस भेजा था टेस्टिंग के लिए, कि उसको लिए हुए 3 से 4 महीने हो गए और वो पूरी तरह से यूज़ कर रहा है। तो चलिए साउंड टेस्टिंग शुरू करते हैं। तो साउंड टेस्टिंग के लिए मैंने यहाँ पे एनसीएस का सॉन्ग प्ले करा है, तो इस पर मैं आपको साउंड टेस्ट करके दिखाता हूँ। Like you're in the thriller, how could ghostly figures thinking they're so pretty, sure you want to until you can turn back. You don't know what's going on inside, where the monsters like to come alive, come alive. Do you really wanna know me? I'm really not that cozy. It's up to you, so you decide, you decide. You love me at my worst, till the coffin's in the door. You try to break me like a curse, you know that will never work. I'm a little bit sort of dancing on the verge, and you walking up a pretty little mansion, a pretty lover. Haunted, haunted house. Oh, could you love me now? A haunted, haunted house. I'm a haunted house. A haunted, haunted house. माइक भी टेस्ट करके दिखा देता हूँ मैं आपको। माइक की वॉल्यूम मैंने खोली, ये इसके साथ वायरलेस माइक मिलता है। हेलो, इको भी टेस्ट कराता हूँ। हेलो, थोड़ी सी और बोलते हैं। हेलो, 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 माइक थोड़ा सा स्पीकर के पास में, इसलिए हमें बात कर सकते हैं। Dancing on the verge, and you walking up a pretty little mansion, a good lover. A haunted, haunted house. Oh, could you love me now? A haunted, haunted house. I'm a haunted house. A haunted, haunted house. If you just take it out. A haunted, haunted house. I'm a haunted house. आपको एम्पलीफायर की साउंड टेस्टिंग कैसी लगी कमेंट करके जरूर बताएं। अगर आपको वीडियो में दिखाया गया कोई भी सामान परचेज करना है तो मैंने अपना नंबर डिस्क्रिप्शन में दे रखा है, आप मेरे से कांटेक्ट कर सकते हैं। और इसके अलावा मेरे से आप किसी भी तरह का ऑडियो में इस्तेमाल होने वाला सामान मंगवा सकते हैं। वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत शुक्रिया।